الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفر ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما محترم ومكرم ومعظم سامعین کرام, سب سے پہلے اللہ جل شانہ کی کبریائی, بڑائی, یکتائی, حمد و ثنا بیان ہو جو تن تنہا اس ارض و سما کا مالک ہے, جس نے ہم کو پیدا کیا ہے اور جو ہمیں زندگی اور موت دیتا ہے, اور ایک دن ایسا آئے گا جو ہماری زندگی کا حساب لے گا. انگنت و بے شمار درود و سلام کا تحفہ ہو تمام نبیوں پر, خصوصاً آخری نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر, کہ جن کے ذریعے سے اسلام جیسی عظیم نعمت ہم تک پہنچی اور جنہوں نے بنو نو انسانیت کو ضلالت و گمرہی کے عمیق گڈھوں سے نکال کر صراط مستقیم پر لا کر گامزن کیا صلی اللہ علیہ وسلم. محترم حضرات, آج جس موضوع پر مجھے گفتگو کرنی ہے, جس ٹاپک پر مجھے بات کرنی ہے, وہ ٹاپک ہے اللہ کس کے ساتھ ہے. دیکھا جائے تو مشکل عنوان نہیں, مشکل موضوع نہیں ہے, کہنے کے لیے بھی سمجھنے کے لیے بھی. اگر صرف اتنا کہہ دیا جائے کہ قرآن میں اللہ تعالیٰ نے کہا ان اللہ مع الصابرین, اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے, تو ٹاپک ختم ہو گیا, موضوع ختم, بات ختم, کہنے کے لیے بھی اور سننے کے لیے بھی. لیکن ہم میں سے اکثر لوگ یہ نہیں جانتے ہوں گے کہ صبر کہتے کس کو ہیں. ہم میں سے اکثر لوگ یہ نہیں جانتے ہیں کہ صبر کہاں کہاں کرنا ہے. ہم میں سے اکثر لوگ یہ نہیں جانتے ہیں کہ جیسے توبہ کے شرائط ہیں ویسے صبر کی بھی شرائط ہیں. ان تمام باتوں کو جاننے کے لیے آج یہ موضوع لے کر میں آپ لوگوں کے سامنے کھڑا ہوں. سب سے پہلے ہم بات کریں کہ صبر کس کو کہتے ہیں, صبر سے مراد کیا ہے. جب کسی شخص سے کہا جاتا ہے کہ صبر, تو اس کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ اس کا مطلب ہوتا ہے لغوی معنی رک جانا, برداشت کرنا, زبان پر حرف شکایت نہ لانا, گھبراہٹ, بے چینی, مایوسی کا اظہار نہ کرنا, یہ سب صبر کے اندر داخل ہے. یہ صبر کا مطلب ہے, صبر کے لغوی یعنی ورڈز جو ہوتے ہیں اس کے ورڈ کے میننگ. صبر اور شکر یہ دو چیزیں ایسی ہیں کہ ایک دوسرے کے ساتھ جڑی ہوئی ہیں.
صبر اور شکر. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر صبر کے بارے میں بھی ذکر کیا ہے, شکر کے بارے میں بھی ذکر کیا ہے. اپنے اچھے بندوں کی پہچان جو بتائی ہے کہ وہ صبر کرنے والے ہوتے ہیں, شکر کرنے والے ہوتے ہیں. لیکن صبر اور شکر دونوں ایک دوسرے کے ساتھ جڑے ہیں. اگر صبر ہے تبھی شکر ہے, اور شکر ہے تبھی صبر ہے. اگر ان میں سے کوئی ایک چیز آپ کے اندر نہیں ہے تو دوسری چیز آٹومیٹک نہیں ہوگی. صبر ہے تبھی آپ کے پاس جو ہے اس پر آپ شکر کریں گے, اور شکر ہے تبھی آپ صبر کریں گے کہ جو کچھ ہے الحمدللہ. قرآن مجید کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے تقریباً 90 سے زائد مقامات ایسے ہیں جہاں پر صبر کی تعریف کی ہے اور صبر کے بارے میں ذکر کیا ہے. قرآن کے اندر کسی چیز کے بارے میں ایک مرتبہ تذکرہ ہو جانا اس چیز کی اہمیت واضح ہو جاتی, صرف ایک مرتبہ کہہ دینے سے. لیکن قرآن میں اللہ تعالیٰ نے 90 سے زائد مقامات پر صبر کے بارے میں گفتگو کی ہے. تو سوچئے صبر کتنی بڑی چیز ہے. صبر کی اہمیت تو یہ ہے کہ صحیح بخاری صحیح مسلم کے حدیث کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَمَا أُوتِيَ أَحَدٌ عَطَاءً خَيْرًا, کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے سب سے بڑا گفٹ کسی کو دیا ہی نہیں گیا. سوچئے غور کیجیے, جس بندے کے اندر صبر ہو سمجھ لیجئے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس کو سب سے بڑا انعام دیا گیا ہے, سب سے بڑا تحفہ دیا گیا ہے کہ صبر اس کو دے دیا گیا. یہ ہمارے نبی نے کہا ہے. پھر صبر کی اہمیت تو یہ ہے کہ قرآن مجید سورہ آل عمران میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا واللہ یحب الصابرین, اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں سے محبت کرتا ہے. محبت اللہ تعالیٰ جس سے کرے اس کے نصیب کیا کیا کہنا. یا دنیا کے اندر ہم ایک دوسرے کی محبت کے لیے مرے جاتے ہیں, عرش والا جس سے محبت کرے سوچئے کتنی بڑی بات ہے. واللہ یحب الصابرین, صبر کرنے والوں سے اللہ محبت کرتا ہے. صبر کی اہمیت تو یہ ہے کہ قرآن مجید کے اندر سورہ زمر میں اللہ کوئی لمٹ نہیں ہوگی, اتنا زیادہ اجر دوں گا جو دنیا کے اندر صبر کرتے ہیں. صبر کی اہمیت تو یہ ہے کہ صحیح مسلم کتاب الطہارہ کی حدیث میں ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا والصبر ضیاء, صبر روشنی ہے. صبر وہ روشنی ہے کہ جس کے اجالے میں چل کر بندہ جنت تک پہنچ سکتا ہے. صبر روشنی. ایسے کتنے مقامات ہیں کتاب و سنت کے اندر کہ جہاں صبر کی تعریف کی گئی کہ صبر یہ ہے, صبر یہ ہے, صبر یہ ہے. لیکن اب یہاں پر بہت خاص چیز میں ذکر کرنے جا رہا ہوں صبر کے تعلق سے, بہت خاص چیز. اگر یہ چیز آپ سمجھ گئے تو زندگی کے اندر کہاں کہاں صبر کرنا ہے, کیسے کیسے صبر کرنا ہے, وہ سب آپ کو معلوم ہو جائے گا. صبر کی تین قسمیں ہیں, صبر کی تین قسمیں ہیں, اور یہ تینوں قسمیں آپ لوگوں کو سمجھنا ہے. بس یہ تین قسم آپ سمجھ گئے, پورا صبر آپ سمجھ گئے, اور جب یہ تینوں اقسام کسی بندے کے اندر آ جائیں گے مکمل طور پر, تب وہی بندہ صابر کہلائے گا, صبر کرنے والا کہلائے گا. اور ایسے بندے کے لیے اللہ نے فرمایا ہے ان اللہ مع الصابرین, ایسے بندے کے ساتھ اللہ رب العالمین ہوتا ہے. اب وہ تین قسمیں کون کون سی ہیں وہ سمجھنا ہے. دیکھو صبر کی پہلی قسم الصبر علی الطاعہ, الصبر علی الطاعہ, اللہ اور اس کے رسول کے احکام پر عمل کرنے میں صبر کرنا. اللہ اور اس کے رسول کے احکام پر عمل کرنے میں صبر کرنا. اب آپ کہیں گے اللہ اور اس کے رسول کے احکام یعنی جو کرنے کے لیے کہا گیا ہے ان پر عمل کرنے میں صبر والی کون سی بات ہے ہوتی ہے. جیسے آپ کو بہت نیند آتی ہے, فجر کی نماز میں آپ کو اٹھنا ہے, نیند ذہن و دماغ میں بھرا ہوا ہے, بستر چھوڑنے کا دل نہیں کر رہا ہے. بستر چھوڑ کر کے اٹھنا یعنی کہ ایسا لگتا ہے جسے جان پر آ رہی, لیکن پھر بھی اللہ کا حکم ہے, رسول کا حکم ہے, نماز پڑھنا ایک مسلمان کے لیے ضروری ہے. وہ کیسا مسلمان جو نماز نہ پڑھے, وہ کیسا مسلمان جو نماز کے لیے اٹھ نہ سکے,
वो कैसा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती कि जिसके ईमान में इतनी भी ताकत नहीं कि वो नमाज के लिए बिस्तर छोड़ सके। आपके अंदर ये बात है, ये सोच है, आप उठते हैं अपने दिल के उस जज्बे को जो कहता है कि सो जाओ बाद में पढ़ लेंगे जब उठेंगे तब, नहीं नहीं ये गलत हो जाएगा, ये सही नहीं होगा। आप उठते हैं अपने आप को तकलीफ में डाल करके अल्लाह और उसके रसूल की बातों पर अमल करने के लिए, ये है सब्र। नहीं दिल चाह रहा था मगर उठे आप, ये है सब्र। अच्छा गाड़ी नहीं है, मस्जिद दूर है, पैदल पैदल चल करके जाना है, थोड़ी सी तकलीफ होगी लेकिन जाएंगे जरूर, ये है सब्र। ये है असब्र अलता, इताअत पर सब्र करना, अल्लाह उसके रसूल की बातों पर अमल करने के लिए कितनी भी तकलीफ का सामना करना पड़े मगर तकलीफ को बर्दाश्त करेंगे मगर सब्र करेंगे और इताअत पर अमल करेंगे, ये है असब्र अलता। इसी तरीके से सख्त सर्दी है, ओहो इस वक्त तो उठना बड़ा मुश्किल होता है सख्त सर्दियों में, क्योंकि लिहाफ गर्म है, बिस्तर गर्म है, बाहर निकला बोले तो सर्दी है ना, और खास तौर से फजर की नमाज के लिए सोचिए जरा, सबके साथ होता है, कितना मुश्किल होता है मगर फिर भी आप उठें, सर्दी को बर्दाश्त करें, यह है इताअत पर सब्र करना। अब जाकर के वजू आपको करना है ना, गर्म पानी करने का कोई इंतजाम नहीं है, ठंडे पानी से ही वजू करना है और वजू भी मुकम्मल करना है, नाक में सही से पानी चढ़ाना है, चेहरा पूरा धुलना है, हाथ पूरे धुलने हैं, पैर अच्छे तरीके से धुलना है, अच्छे तरीके सब कुछ करना है। आपको तकलीफ होगी मगर पूरा करना है, यह है इताअत पर सब्र करना। इताअत के रास्ते में जितनी भी तकलीफ आए बर्दाश्त करना मगर इताअत में कमी नहीं आने देना, अल्लाह उसके रसूल की बातों पर अमल करने में कमी नहीं आने देना, ये है इताअत पर सब्र करना। अच्छा कभी कभी मस्जिद के अंदर भी आप देखते हैं कि पानी सख्त धूप काले में बड़ा गर्म हो जाता है और खास तौर से हाथ वगैरह पर पानी डालो तो दिक्कत नहीं होती लेकिन नाक में जब पानी चढ़ाओ वजू करो तो वहां पर एकदम चुरका लगता है ना, चुरका लगता है मगर फिर भी आपको नाक में पानी चढ़ाना है, इसमें तकलीफ आपको हो रही है ना, ये है इताअत पर सब्र करना, ये इताअत पर सब्र करना। और ऐसा नहीं कि हम लोग कोई नया नया करेंगे, अल्लाह उसके रसूल की बातों पर अमल करने में जो तकलीफ पहुंचे ऊपर सब्र करना हम ही लोग कर रहे हैं, हमसे जो बेहतरीन लोग थे दुनिया के अच्छे लोग सहाबे किराम की जमात, उन्होंने बाकायदा प्रैक्टिकल करके बता दिया कि देखो ऐसा कर सकते हो। हजरत मुसाब बिन उमेर रजी अल्लाह तआला अन्हु, कौन नहीं जानता इनको, अमीर घराने से ताल्लुक है, वालिद नहीं है वालिदा है, बाप ने दौलत बहुत छोड़ी है, नाजो नाम में परवरिश हो रही है, इनके जूते हजरामूत से मंगाए जा रहे हैं, मुल्के शाम से इनका ड्रेस बनकर के आ रहा है, उस दौर में 200 दिरहम का ड्रेस पहनते थे ये, नवाबों जैसा, खुशबू इतनी बेहतरीन लगा रहे हैं कि गली से गुजर गए दिखाई नहीं दे रहे लेकिन गली में दोबारा जाने वाला महसूस कर ले रहा है खुशबू से, इधर से मुसाब बिन उमेर का गुजर हुआ है, ऐसे नाजो नाम में परवरिश। जब ईमान लाए, जब इस्लाम कबूल किया तो चाचा, उस वक्त औरत जिम्मेदार बिल्कुल भी नहीं होती थी, औरत कुछ नहीं कर सकती, बाप तो थे नहीं, चाचा खानदान के सरबराह थे, चाचा ने कहा जब बाप का दीन छोड़ दिया है तो बाप की दौलत भी नहीं ले सकते, डराया कि अभी मान जाएंगे, मुसाब बिन उमेर रज़ी अल्लाहु तआला ने कहा इतनी सी बात है ठीक है, नहीं लेता बाप की दौलत, इस्लाम चाहिए, रसूल का साथ चाहिए, नहीं चाहिए दौलत। कहा अच्छा इतनी जल्दी मान गए, ये जो जिस्म पर कपड़े हैं खूबसूरत से ये भी बाप के दौलत की है, निकालो इसे, निकाल दिया, एक टाट रखा हुआ था उसको जिस्म पर लपेट लिया और वही टाट लपेट करके रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पहुंचे, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सब कुछ छिन गया है मगर ईमान बचा करके आया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था ईमान बचा करके आए हो तो समझ लो सब कुछ बचा करके आए। ये होता है अल्लाह और उसके रसूल की इताअत पर सब्र करना, कितनी भी तकलीफ पहुंचे मगर इताअत का दामन हाथ से नहीं जाने देना। तो सब्र की पहली किस्म क्या है, अस्सब्र अलत्ता,
अल्लाह और उसके रसूल के अहकाम पर अमल करने में सब्र करना। अच्छा, सब्र की दूसरी किस्म क्या है? सब्र की दूसरी किस्म है असब्र अनिल मासिया, गुनाह से बचने के लिए सब्र करना। गुनाह से बचने, ये समझने वाली चीज है, गुनाह से बचने के लिए सब्र करना। जैसे गुनाह करना आसान हो आपके लिए, दिल चाहता भी है कि आसानी से मैं गुनाह कर सकता हूं, मगर अपने आप को कंट्रोल में करना, अपने आप पर सब्र करना, यह है सब्र अनिल मासिया, गुनाह से बचने के लिए सब्र करना। जैसे यूसुफ अली सलातो सलाम, यूसुफ अली सलातो सलाम तनहा हैं, है ना, और राइल जिसको आमतौर से हम जुलेखा के नाम से जानते हैं, जुलेखा भी वहां उनके साथ ही है, अल्लाह के अलावा कोई नहीं देख रहा है, मगर फिर भी यूसुफ अली सलातो सलाम गुनाह की तरफ नहीं गए, अपने आप को कंट्रोल किया, सब्र किया, यह है असब्र अनिल मासिया, गुनाह से बचने के लिए सब्र करना। आप रिश्वत ले सकते हैं आसानी से, आपको जरूरत भी है, दिल चाहता भी है, बच्चे की फीस जमा करनी है, बच्चे को कॉलेज में एडमिशन दिलाना है, नया घर लेना है, रिश्वत सामने से आ रही है, आसानी से टेबल के नीचे मैं ले सकता हूं, लेकिन फिर भी अपने आप को कंट्रोल करें और दिल के इस जज्बे को जो गुनाह पर उभार रहा है उसको खत्म करके आप रुक जाएं, यह है असब्र अनिल मासिया, है ना। गुनाह से बचने के लिए सब्र करना, गुनाह से बचने के लिए सब्र करना, इसी को तो कहते हैं ना रुक जाना, कंट्रोल करना, बर्दाश्त करना, यह है गुनाह से बचने के लिए। मोबाइल आपके हाथों में, तन्हा आप और मोबाइल बोले तो एक दुनिया पूरी आपके हाथ में, इंटरनेट भी मौजूद है, आप चाहो जो साइट खोल लो, आप चाहो जो चाहे देखो, आप कुछ भी देख सकते हो, आप कहीं भी उसमें जा सकते हो, मगर फिर भी आप उसमें सिर्फ दीनी प्रोग्राम देख रहे हो। आपका दिल चाहता है कि मैं भी जाकर के कुछ इधर उधर जैसा लोग सुनते हैं, जिस तरह लोग देखते हैं, मैं भी जरा देखूं, मगर फिर भी आप दिल की बात नहीं सुन रहे हैं, आप जो है मन की बात नहीं सुन रहे हैं, बल्कि सही सिर्फ कर रहे हैं और जो गलत जज्बा है उस पर कंट्रोल कर रहे हैं, यह है गुनाह से बचने पर सब्र करना। हाँ, बहुत कम लोग कर पाते हैं, बहुत कम लोग कर पाते, वही लोग कर पाते हैं जिनके दिल में वाकई में अल्लाह का डर हो कि अल्लाह देख रहा है, कोई देखे ना देखे अल्लाह देख रहा, जिनके अंदर यह चीज है वही कर सकते, वरना हर कोई नहीं कर सकता। अच्छा, मुख्तसरन सब्र की तीसरी किस्म है जो सबसे अहम है, सबसे अहम है, वो है सब्र इंदल मुसीबा, मुसीबत के वक्त सब्र करना, मुसीबत के वक्त सब्र करना। देखो, दुनिया के अंदर ना मुसीबत, परेशानी, आजमाइश, रंज, गम, प्रॉब्लम्स, ये दुनिया का एक हिस्सा है। हाँ, कोई ये कहे मैं दुनिया में हूं और कुछ भी नहीं, सब अच्छा अच्छा सब अच्छा अच्छा, ऐसा हो ही नहीं सकता। दुनिया का एक हिस्सा है ये मुसीबत, ये गम, ये तकलीफ, ये आजमाइशें। और एक हदीस में सुनाऊ आप लोगों को, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सही बुखारी किताबुल मरज़ा की हदीस है, मन युरिदिल्लाहु बिही खैरन युसिब मिनहु, जिसके साथ अल्लाह ताला भलाई का इरादा फरमाता है उसे मुसीबत से दोचार कर देता है। समझ रहे हैं, अल्लाह ताला मुसीबत से किसको दोचार करता है? अल्लाह ताला जिसके साथ भलाई का इरादा फरमाता है उसको मुसीबत से दोचार करता है। अगर आप प्रॉब्लम से में हैं तो इसका मतलब ये नहीं कि अल्लाह आपसे नाराज है, अगर आप तकलीफ में हैं तो इसका मतलब ये नहीं कि अल्लाह ताला आपसे नाराज है, अगर आपको कुछ प्रॉब्लम्स हैं तो इसका मतलब ये नहीं कि अल्लाह ताला आपसे नाखुश है इसीलिए आपको मुसीबत में डाल रहा है। नहीं मेरे भाइयों, अल्लाह ताला उसको मुसीबत में डालता है जिसके साथ भलाई का इरादा फरमाता है। कैसी भलाई? एक हदीस जो बड़ी मशहूर है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिस किसी मुसलमान को दुनिया के अंदर कोई रंज, कोई गम, कोई तकलीफ, कोई परेशानी, कोई मुसीबत, हत्ता कि अगर उसके पैर में कांटा भी चुभता है तो उसके जरिए से अल्लाह ताला उसके गुनाह को माफ फरमा देता है, उसके गुनाह को अल्लाह माफ फरमा, यानी कि अल्लाह ताला आपको गुनाह से पाक करना चाह रहा है, इसीलिए अल्लाह ताला ने आपको प्रॉब्लम दी ताकि आप गुनाह से पाक हो जाएं और जब उसके पास जाएं तो बिल्कुल साफ और शफाफ बन करके जाएं।
इससे बड़ी एक हदीस सुनाता हूं। अहादीस सारी बड़ी है मगर इससे वाज़े एक हदीस, इससे अहम हदीस। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया गया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह दुनिया के अंदर सबसे ज्यादा इम्तिहान किसका लेता है? अल्लाह ताला दुनिया के अंदर सबसे ज्यादा मुसीबत में, आजमाइशों में किसको डालता है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अंबियाए किराम को। अंबियाए किराम दुनिया के सबसे टॉप के इंसान होते हैं, सबसे हाई लेवल के इंसान होते हैं, उनसे बढ़कर कोई नहीं होता। और अल्लाह ताला सबसे ज्यादा आजमाता किनको है? अंबियाए किराम को। अच्छा, सहाबे किराम ने यह भी सवाल किया, फिर उनके बाद, चलो वो तो अंबिया हैं, उनके बाद तो कहा कि जो उनके साथी होते हैं, क्योंकि जाहिर सी बात है नबियों के बाद अगर किसी का दर्जा आता है तो उनके साथियों का आता है। फिर कहा अच्छा उनके बाद, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक आम सा जवाब दिया तो समझने के लिए काफी है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसके अंदर जितना ज्यादा ईमान होता है उसकी उतनी ज्यादा आजमाइश होती है। अगर इस दुनिया के अंदर हमें नहीं आजमाया जा रहा है तो जान लो कि शायद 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 हमारा ईमान उस लेवल का है ही नहीं कि अल्लाह ताला हमको आजमाए, उस काबिल हम है ही नहीं कि अल्लाह ताला की आजमाइश से गुजरे। तो जान लो कि दुनिया के अंदर आजमाइशें आना, मुसीबतें आना, तकालीफ का आना, यह दुनिया का एक हिस्सा है। और अल्लाह रब्बुल आलमीन अगर आजमा रहा है तो उसका एक रुख यह भी है कि अल्लाह हमें गुनाहों से पाक करना चाह रहा है, और एक चीज यह भी है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन जो है वो हमें समझ रहा है कि यह बंदा इस लायक है कि इसको आजमाया जाए। इसलिए आजमाइशों से घबराना नहीं चाहिए, आजमाइशों से मोमिन आदमी निखर जाता है, और जो मुनाफिक होता है वो आजमाइशों से बिखर जाता है। तो इसीलिए निखार पैदा कीजिए आजमाइशों से, बिखर मत जाइए, टूट मत जाइए, मुंतशिर मत हो जाइए आजमाइशों से, बल्कि आजमाइशों से लड़ करके और अच्छे बन जाइए। सहाबे किराम की जिंदगी हम देखते हैं कितनी आजमाइशों से गुजरी, लेकिन क्या वो टूट गए? क्या वो बिखर गए? क्या आजमाइशों ने उनको शिकस्त दे दी? नहीं, बल्कि जितनी आजमाइशें उनके ऊपर आई वो और मजबूत से मजबूत और मजबूत से मजबूत होते गए। जितनी ज्यादा आजमाइशें, मजबूती उनके अंदर उतनी ज्यादा आती गई। मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, मेरे दोस्तों, मैं चंद वाकयात सुनाता हूं क्योंकि मैं बात कर रहा हूं सब्र की तीसरी किस्म, असब्र इंदल मुसीबा, मुसीबत के वक्त सब्र करना। और यह सब्र हर किस्म की मुसीबत, चाहे वो जिस्मानी हो या दिमागी हो या माली हो या इसी तरीके से औलाद का इंतकाल कर जाना, या इसी तरीके से पड़ोसियों की तरफ से कोई प्रॉब्लम होना, रिश्तेदारों की तरफ से कोई प्रॉब्लम्स होना, हर किस्म पर ये सब्र है। असब्र इंदल मुसीबा, कोई भी मुसीबत हो उस वक्त सब्र करना, ये बड़ी अहम चीज़ है, बड़ी अहम चीज़ है। मैं एक वाकया सुनाऊँ, बड़ा मशहूर वाकया है, सही बुखारी सही मुस्लिम की। एक खातून थी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आई और कहा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे दौरे पड़ते हैं। दौरा समझते हैं ना, कि आदमी गिर करके तड़पने लगता है, उसको होश हवास कुछ भी नहीं रहता। तो कहने लगी कि मुझे दौरे पड़ते हैं, ऊपर से मैं खातून लेडी हूँ, औरत हूँ, बड़ी प्रॉब्लम्स होती है मुझे। अब ये दौरे तो बता करके नहीं आते हैं, जाहिर सी बात है कहीं भी आ गए, आमतौर से आग के पास, पानी के पास, ऐसी दूसरी चीज़ें जो होती हैं खासतौर से डेंजर, वहाँ ज़्यादा आते हैं दौरे। या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, दुआ कर दीजिए कि मेरी ये बीमारी दूर हो जाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि देखो ठीक है, अच्छी बात है, अगर तुम ये कहती हो कि तुम्हारी ये बीमारी दूर हो जाए तो मैं दुआ करता हूँ तुम्हारी बीमारी दूर हो जाए, लेकिन अगर तुम इस पर सब्र करो, अल्लाह ने एक मुसीबत दी है ना, और अल्लाह ताला मुसीबत ऐसे लोगों को देता है खास तौर से जो इस लायक होते, या उनके गुनाह माफ़ करवाने के लिए, ताकि वो साफ शफाफ हो जाए। तो अगर चाहो तो सब्र करो, इसके बदले जन्नत है, इसके बदले तुम्हें जन्नत मिलेगी, और अगर चाहो तो मैं दुआ कर देता हूँ सब कुछ ठीक हो जाए। तो अब उनके सामने दो रास्ते थे, या तो वो मुसीबत बर्दाश्त करें, बीमारी बर्दाश्त करें जिसके बदले में जन्नत,
या फिर दुआ पूरी मुकम्मल करवा लें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, लेकिन फिर उसके बाद अभी कुछ नहीं मालूम होगा जन्नत या जहन्नम, वो फिर अल्लाह ताला की मर्जी। लेकिन यहां जो है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है कह रहे हैं कि जन्नत मिलेगी, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी तरफ से कोई बात नहीं कहते थे, अल्लाह के हुक्म से कहते थे। तो इन्होंने कहा कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे जन्नत ही चाहिए, मुझे जो है जन्नत ही चाहिए, मैं सब्र करूंगी, लेकिन सिर्फ आप इतनी दुआ कर दीजिए, मैं एक औरत हूं ना कि जब दौरे पड़ते हैं तो मेरे कपड़े इधर उधर हो जाते हैं, बस वो कपड़े अपनी जगह पर सलामत रहें, कपड़े मेरे इधर उधर ना हो, बस खाली इतनी दुआ कर दीजिए, बस इतनी दुआ कर दीजिए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उतनी दुआ कर दी। लोग जानते हो जब वो कहीं चलती थी और कोई महसूस कर लेता था वहीं है ये, तो लोग कहते थे कि ये जन्नती खातून है, दुनिया के अंदर किसी जन्नती खातून को देखना है तो ये देख लो, ये जा रहे हैं। दुनिया के अंदर उनको कहते थे लोग, ये जन्नती खातून है, ये जो जा रही है ना ये जन्नती खातून है, देखो दुनिया के अंदर किसी जन्नती खातून को देखना है ना ये देखो जा रही है, ये जन्नती खातून। मुसीबतों पर सब्र करना। इसी तरीके से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक दोस्त थे, सुनन नसाई की हदीस है, ये सब अहादीस से वाकया बयान कर रहा हूं मैं, ये कोई सुनी सुनाई बातें नहीं है कि हमारे एक पीर साहब थे उन्होंने ऐसा बोल दिया, नहीं, ये हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा की जिंदगियों के वाकयात अहादीस के अंदर जो जिक्र किए गए हैं। सुनन नसाई की हदीस है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक दोस्त थे, देहात के रहने वाले थे, मदीना में नहीं, देहात जो करिया बोलते ना, देहात मदीना से बाहर, वहां से वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास मिलने के लिए आते थे। उनका इकलौता बच्चा था, एक बच्चा लेकर आते थे साथ में, उनका बेटा, इकलौता बेटा, हमेशा मिलने थोड़े थोड़े दिनों पर मिलने के लिए आते थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। अच्छा, ऐसा हुआ कि कई दिनों से मिलने के लिए नहीं आए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि देखो जिन लोगों से मोहब्बत होती है ना वो कई दिनों तक नहीं दिखे तो लोग आदमी परेशान हो जाता है कि क्या बात है नहीं दिखाई दे रहे हैं, नहीं आ रहे। तो आप सल्लम ने पूछा साहबे कराम से कि वो साहब आते थे, कई दिन हो गया वो आए नहीं। तो किसी साहबी ने कहा कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, दरअसल उनका एक बच्चा था ना साथ में आता था, तो कहा आप सल्लम ने, हाँ, उसका इंतकाल हो गया, उसका जो है इंतकाल हो गया अचानक, जिसकी वजह से वो इतने गम में है कि घर से बाहर ही नहीं निकल रहे, तो मिलने आना था दूर की बात। अच्छा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इतला भी इस चीज की नहीं थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जैसे ही इस बात की इतला मिली, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके घर पर गए, ताजियत की, और ताजियत करने के बाद कहा कि देखो क्या तुम नहीं चाहते हो कि जब तुम जन्नत के दरवाजे पर पहुंचो तो तुम्हारा बच्चा जन्नत के हर दरवाजे से तुम्हें पुकार रहा हो, तुम जिस दरवाजे के करीब पहुंचो वो दरवाजा खोल करके तुम्हारा बच्चा तुम्हारा इस्तकबाल करे, क्या तुम नहीं चाहते हो? तो कहा जरूर रसूलुल्लाह सल्लम, जरूर चाहता हूं। कहा फिर सब्र करो, ये कौन सी बात हुई कि तुम अंदर अपने आप को कैद कर लिए हो, किसी से मिलते नहीं, किसी से बात नहीं करते, फिर सब्र करो, फिर सब्र करो, क्योंकि एक दूसरी हदीस के अंदर भी ऐसी बात मौजूद है कि अल्लाह ताला जब किसी शख्स के बच्चे को छीन लेता है, किसी की औलाद इंतकाल कर गई, तो अल्लाह ताला के पास जब फरिश्ते पहुंचते हैं, हालांकि अल्लाह को सब मालूम, मगर फिर भी अल्लाह पूछता है, मेरे फरिश्तों, मेरे बंदे के जिगर का टुकड़ा तुमने छीन लिया? फरिश्ते कहते हैं, जी अल्लाह रब्बुल आलमीन, मेरे बंदे का रिएक्शन कैसा था, मेरे बंदे ने क्या कहा? हालांकि अल्लाह को सब मालूम, मगर फिर भी अल्लाह पूछता फरिश्तों से, मेरे बंदे ने क्या किया, मेरे बंदे ने क्या कहा? तो फरिश्ते कहते हैं कि तेरे बंदे ने सब्र किया और इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ा, तो अल्लाह ताला बड़ा खुश होता और कहता फरिश्तों तुम गवार हो, तुम गवार हो फरिश्तों, मैंने अपने इस बंदे को बख्श दिया। इतनी बड़ी औलाद की मौत से बड़ी आजमाइश कोई हो सकती है? इतना बड़ा इम्तिहान मैंने लिया, इतनी बड़ी आजमाइश में उसको डाला, मगर फिर भी मेरा बंदा मेरा नाम लेना नहीं भूला, मेरे ऐसे बंदे के लिए जन्नत में एक स्पेशल घर बना दो उसके वास्ते, और उसका नाम बैतुल हम्द रख दो, तारीफ किया हुआ। ऐसी सिचुएशन में भी उसने मेरी तारीफ की है, जबकि मैंने सबसे कीमती चीज उसकी छीन ली, मगर फिर भी उसने मेरी तारीफ की, मेरे बंदे के लिए जन्नत में खास घर बना दो और उस घर का नाम रख दो बैतुल हम्द, तारीफ किया हुआ घर, तारीफ मेरी की बंदे ने, इसलिए मैं उसको यह घर दे रहा हूं, तोहफा दे रहा हूं। मगर आज हम लोग क्या हैं? हम लोग है ना
सब्र लफ्ज सुनते रहते हैं, सब्र लफ्ज सुनते रहते हैं, मगर हमको सब्र नहीं आता। हमारी इज्जत नबी की इज्जत से ज़्यादा अहम है। हाँ, नबी की इज्जत पर हमले होते थे ना, नबी की इज्जत पर हमले होते थे, मक्का वाले क्या से क्या नहीं कहते थे, मगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर भी उनको क्या पलट कर वैसे ही जवाब देते थे? नहीं। ताइफ के अंदर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कितना सताया गया, कितना सताया गया, बयान करने की जरूरत नहीं, हर शख्स जानता है कि नबी वहां पर उनके लिए जन्नत का सर्टिफिकेट लेकर गए, बदले में वहां से पत्थर खा करके आए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अमन की बात लेकर गए, वहां उन लोगों ने दौड़ा दौड़ा कर मारा हमारे नबी को, मगर फिर भी उसी नबी ने उनके वास्ते क्या कहा मालूम, अल्लाहुम्मा हदी कौमी फइन्नहुम ला यअलमून, ए अल्लाह मेरी कौम है ना माफ कर दो, ये लोग पता नहीं है मैं कौन, ये लोग जानते नहीं मैं कौन, है ना, ये नबी ने कहा, ये नबी ने कहा। मगर आज हमारा वकार, हमारी इज्जत, हमारा रुतबा नबी से ज्यादा है। हम बहुत बड़े हैं, नबी ने बर्दाश्त किया मगर हम बर्दाश्त नहीं करेंगे, नबी ने ऐसा करके बताया मगर हम नबी की उम्मत नहीं है, मगर नहीं बर्दाश्त कर सकते, क्यों? क्योंकि हम नबी से बढ़कर क्या है ना। लोगों समझो, सीखो सबर का मतलब क्या होता है, सबर किसको कहते हैं, यह सबर के बारे में अच्छी तरीके से जानो कि आदमी ऐसे ही वक्त तो आजमाया जाता है कि आदमी क्या सोचता है उसके दिल में, क्या सिर्फ अपने बारे में है या सबके बारे में, वो कैसा, वो क्या सोच रहा, ऐसे वक्त में तो असल मोमिन की आजमाइश होती है। मोमिन की आजमाइश यहीं पर तो होती है, यहीं पर होती है। हमारे असलाफ, अल्लाह ताला उनकी कब्रों को रोशनी से भर दे, उन लोगों ने वाकई में करके बताया, प्रैक्टिकल कुरान और हदीस के अंदर हम लोग पढ़ते हैं, उन लोगों ने करके बताया कि हाँ सब्र ऐसे होता है, सब्र पर कंट्रोल ऐसे होता है, उन्होंने करके बताया। बड़ा मशहूर वाकया सुनाओ, खवातीन भी यहां मौजूद है, नीचे खवातीन भी मौजूद है, सही बुखारी किताबुल जनाइज की हदीस, इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने किताबुल जनाइज में वाकया जिक्र किया है, बड़ा मशहूर वाकया। एक सहाबिया है उम्मे सुलेम रजी अल्लाह ताला अन्हा, क्या नाम उनका, उम्मे सुलेम उनका नाम, और उनके शौहर हैं अबू तलहा रजी अल्लाह ताला अन्हो, अबू तलहा बड़े मशहूर सहाबी। अच्छा, उनका इकलौता बच्चा, एक ही बेटा, इकलौता बेटा, उसकी तबीयत खराब, मगर जिहाद वगैरह के सिलसिले में अबू तलहा निकल गए, अल्लाह का हुक्म, निकल गए, बच्चे को बीवी के और घर वालों के सुपुर्द किया। जब वो वापस पलट करके आए तब तक बच्चा जो है बीमारी से खत्म हो गया। अच्छा, जिस दिन बच्चे का इंतकाल हुआ उसी दिन हुआ है, और सहाबे किराम की, बल्कि इस्लाम का एक उसूल है कि जब आदमी आने लगे तो बता दे मैं घर पर आ रहा हूं, तो सहाबे किराम बता देते थे, बल्कि आ करके बसा औकात पहले मस्जिद पहुंचते थे, नमाज वगैरह पढ़ करके फिर घर जाते थे, डायरेक्टली घर नहीं पहुंचते थे। हमारे प्यारे नबी सल्लम भी ये सुन्नत थी कि आते थे मस्जिद में नमाज वगैरह पढ़ करके फिर घर के अंदर जाते थे, तो घर वालों को पहले पता चल जाता था कि शौहर आ रहे हैं, वो पहुंच चुके हैं। गरचे उस वक्त जो है मोबाइल का दौर नहीं था, लेकिन फिर भी इत्तला मिल जाती थी कि मस्जिद तक पहुंच चुके हैं, वहां नमाज वगैरह पढ़ेंगे, लोगों से मिलेंगे, फिर उसके बाद आएंगे। तो अबू तलहा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, जबकि घर में बच्चे का इंतकाल हो चुका है, बीवी ने घर वालों से कहा, दूसरे रिश्तेदारों से, कि कोई भी अबू तलहा को नहीं बताएगा कि बच्चे का इंतकाल हो गया, ये घर में दाखिल हुए इनको कुछ पता नहीं, किसी ने कुछ नहीं बताया। कहा बच्चा कैसा है, बीवी ने कहा कि पहले से ज्यादा आराम में, पहले से ज्यादा आराम में, बीमार था ना, तकलीफ थी, तो कहा कि अब पहले से ज्यादा आराम में है बच्चा। घर के कोने में लाश रख दी, बच्चे को वहां रख दिया, लटा दिया, खाना खिलाया, रात गुजारी, फजर की नमाज पढ़ने के लिए बच्चे के बारे में उन्होंने पूछा नहीं अभी कुछ भी, खलवत में थे इसलिए सोचा बच्चा दूसरी जगह होगा किसी और के पास। जब फजर के लिए गुस्ल वगैरह करके जाने लगे तो इन्होंने कहा कि उम्मे सुलेम रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने कि एक सवाल आपसे पूछना था, जवाब देंगे? तो कहा कि ज़रूर। कहा सवाल ये था कि अगर आपके पास कोई शख्स कोई अमानत रखे, कोई चीज़ रख दे, और फिर उसके बाद वो अमानत अपनी लेना चाहे तो क्या करना चाहिए? तो कहा कि इसमें पूछने वाली कौन सी बात, जब अमानत उसकी है, दिया उसी ने है, चीज़ उसी की है, तो फौरन वापस कर देना चाहिए, इसमें कौन सी पूछने वाली बात है, भाई अमानत जिसकी है उसको वापस कर देना चाहिए। तो कहा कि अब सुनिए मेरी बात, अल्लाह ताला ने भी हमें बतौर अमानत एक चीज़ दी थी,
हमारा बच्चा अल्लाह ने वापस ले लिया है, अल्लाह ने वापस ले लिया है, इनको गुस्सा आया। सही बुखारी की हदीस है, गुस्सा आया मगर इन्होंने कहा कि कैसी अजीब औरत है, खाना खिला दिया, रात साथ में रहे, अब इतने टाइम के बाद बच्चे का इंतकाल हो गया, इकलौते बेटे का, अब बता रही कि बच्चे का इंतकाल हो गया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गए, नमाज पढ़ी और पूछा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरी बीवी ने ऐसा ऐसा किया है, उसने सही किया या गलत किया? क्योंकि उस वक्त के जो मर्द भी होते थे ना, वो जोश में ज्यादा नहीं, होश से काम लेते थे, हमारे पास तो बस कुछ नहीं सूझा तो हाथ उठा देते हैं, जोश बहुत ज्यादा रहता है, नहीं होश हमारे पास कम ही रहता, हर चीज में जोश ही दिखाते, जोश रहना अच्छी चीज है लेकिन उसके साथ होश उससे ज्यादा रहना बहुत जरूरी होता है, मगर हमारे पास होश बहुत कम है, जोश बहुत ज्यादा है, और जोश में गलतियां करते हैं, बाद में पछताना पड़ता है। तो आप सल्लम ने कहा कि सही किया उन्होंने, गलत नहीं किया उन्होंने, कुछ भी गलत नहीं किया, और हाँ अल्लाह ताला तुम्हारी रात में बरकत इनायत फरमाए, बरकत दे। नबी ने दुआ की इस सब्र पर, इतना बड़ा सब्र कोई कर सकता है? कोई बीवी कर सकती है? आज औरत को सबसे ज्यादा संभालना पड़ता है, मर्द तो चलो कम रोता है, बाहर के मसाइल वो सब्र कर लेता, मगर ऐसी सिचुएशन में सब लोग सोचें कि एक खातून ने अपने शौहर को संभाला, इस सिचुएशन में, इस हालत में उसके बेटे की लाश घर में पड़ी हुई है, बेटे का इंतकाल हो चुका है, मगर फिर भी वो सब्र करती है और अपने शौहर को भी सब्र की तलकीन कर रही है, क्या कमाल की बात नहीं है? कमाल का सब्र नहीं है अपने आप का कंट्रोल करना और शौहर को समझाना? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ दी, अल्लाह बरकत दे तुम्हारी इस रात में। आप जानते हैं सही बुखारी की हदीस है, उसके बाद अल्लाह ने 9 बेटे उनको दिए, 9 बेटे, और पूरे के पूरे बेटे हाफिज़े कुरान बने, पूरे के पूरे बेटे हाफिज़े कुरान, एक से बढ़कर एक 9 बेटे अल्लाह ताला ने दिए। तो आदमी जब सब्र करता है तो उसके जरिए से अल्लाह ताला और बेहतर देता है। अच्छा मुख्तसर में जिक्र कर दूं, सब्र की शर्त क्या है? सब्र तो जान गए आप, सब्र इसको कहते हैं, सब्र हर जगह करना चाहिए, लेकिन सब्र की शर्त क्या है? शर्त, कंडीशन, कि जिसके बगैर सब्र नहीं माना जाएगा। सब्र की पहली शर्त यह है कि सब्र अल्लाह को खुश करने के लिए करना, अल्लाह को राजी करने के लिए सब्र करना, अल्लाह के लिए कि मेरा रब मुझसे खुश हो इसलिए मैं कंट्रोल कर रहा हूं, मेरा रब मुझसे खुश हो इसलिए मैं माफ कर रहा हूं, मेरा रब मुझसे खुश हो इसलिए मैं सब्र कर रहा हूं। और दूसरी चीज, दूसरी शर्त सब्र की यह है कि जबान पर हरफी शिकायत नहीं लाना, है ना, कि दुनिया के अंदर इतने सारे लोग हैं, अल्लाह ताला मुझे ही क्यों आजमाता है बार बार, जब देखो तब मुसीबत मुझ पर ही क्यों आती है, इतने मालदार मालदार लोग हैं उनको कोई प्रॉब्लम ही नहीं आ रहे, मैं छोटा सा कारोबारी हूं, मैं छोटा सा आदमी हूं, मामूली सी जिंदगी है, इसमें इतने सारे मसाइल, अल्लाह मुझे क्यों बार बार ऐसा करता, ये अल्फाज नहीं होना, वरना फिर सब्र नहीं माना जाएगा, सब्र नहीं माना जाएगा। ये दूसरी शर्त है सब्र की। और तीसरी शर्त बहुत खास है कि सब्र असल में होता है जब आपके ऊपर मुसीबत आए ना उसी वक्त ही सब्र करना, ऐसा नहीं कि पहले तो चीखा पुकारा सब कुछ कर लिए बाद में बोले सब्र हो गया ना, वो बाद में तो सब्र सबको आ जाता है, बाद में सब्र ऑटोमेटिक आ जाता है, औलाद का इंतकाल हो जाता है, भाई का इंतकाल हो जाता है, वालदेन का इंतकाल हो जाता है, आदमी शुरू में कितना रहता है, बाद में धीरे धीरे मामूल सी जिंदगी हो जाती है, आम रूटीन हो जाती है, तो बाद में अल्लाह ताला तो सब्र डाल ही देता है, उसमें कौन सी बड़ी बात है। असल सब्र उस वक्त करना चाहिए जब मुसीबत आती है, मुसीबत की इब्तिदा ही में सब्र करना, जिस वक्त मुसीबत आई उसी वक्त ही सब्र करना, यह असली सब्र है। एक वाकया सुनाऊं, सही बुखारी सही मुस्लिम दोनों के अंदर यह हदीस मौजूद है, वाकया मौजूद है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मर्दा कब्रस्तान से गुजरे, अच्छा वहां पर एक खातून एक कब्र के पास बैठ करके रो रही है, अकेली खातून है कब्रिस्तान के अंदर, दूसरा कोई नहीं, वो अकेली कब्र के पास बैठकर रो रही है, दरअसल वो उनके शौहर की कब्र थी, बैठ करके जो है रो रही है, आंसू बह रही, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वो देखी नहीं थी अभी तक, नहीं देखी थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे कहा कि अल्लाह की बंदी सब्र करो, अल्लाह से डरो, अल्लाह बेहतर करने वाला है, सब्र करो, जाओ घर को जाओ। तो अब वो जाहिर सी बात है उस सिचुएशन में थी, शौहर दुनिया से चला गया है, मुसीबत में थी, तो बोली कि जाओ जाओ अपना काम करो, अल्लाह ताला ने बहुत बड़ी मुसीबत में मुझे डाल दिया है, जाओ जाओ। उन्होंने नबी को देखा ही नहीं, नबी को देखा ही नहीं, जाओ जाओ ऐसा बोल दी। तो किसी ने सुना, आप सल्लम चले गए खामोशी के साथ, कुछ नहीं कहा आप सल्लम ने। किसी ने कहा कि तुम जानती हो किसको बोली हो?
वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे जिनको तुम बोली हो, नबी थे। हाँ नबी को ऐसा बोली हूँ मैं। अच्छा अब भागी भागी पहुंची, पर्दे की आयत नाजिल होने से पहले की बात, पहुंची आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम माफ़ कर दीजिए, वो मैं जानती नहीं थी ना कि आप हैं, इसलिए मैं ऐसा बोल दी। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इन्नमा सब्र इंद सदमतिल उला, कि असल सब्र तो सदमे की इब्तिदा में ही होता है। असल सब्र करना तो सदमे के, मुसीबत के शुरू में ही होता है, और तुम क्यों नहीं सब्र कर सके। मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, मेरे दोस्तों, बस मैं एक आयत पढ़कर अपनी बात ख़त्म कर देता हूँ। सूरह बकरा के अंदर अल्लाह ने फरमाया وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُم مُّصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ أُولَٰئِكَ عَلَيْهِمْ صَلَوَاتٌ مِّن رَّبِّهِمْ وَرَحْمَةٌ وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُهْتَدُونَ। अल्लाह फरमाता है कुरान मजीद के अंदर, अपनी मुकद्दस किताब में, उस किताब में जिसकी शुरुआत उसने गारे हेरा से की थी, उसी किताब में रब्बे जुलजलाल ने कहा कि लोगों सुन लो, मैं तुम्हें आजमाऊंगा, कभी खौफ से आजमाऊंगा, कभी भूख से आजमाऊंगा, कभी माल में कमी करके आजमाऊंगा, कभी दिगर तकालीफ दे करके आजमाऊंगा, आजमाऊंगा, जरूर आजमाऊंगा, मैं मालिक हूं, मैं खालिक हूं, मैं राजिक हूं, मैं इम्तिहान लूंगा, और रोजे महशर मेरा ही जलवा होगा, मैं आजमाऊंगा। लेकिन जान लो मेरे बंदो, अबशरी साबरीन, खुशखबरी उसके लिए है, बशारत उसके लिए है, जन्नत का परवाना उसके लिए है जो सब्र करने वाले हों, हर हाल में रब्बुल आलमीन के शुक्रगुजार और हर हाल में सब्र करने वाले हों। कैसे सब्र करने वाले? अल्लदीना इजा असाबतहुम मुसीबा, जब मुसीबत उनके पास पहुंचती है, जब मैं उनको मुसीबत देता हूं तो क्या कहते हैं? कालू इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, कि हम भी अल्लाह के लिए हैं, हमारा सब कुछ अल्लाह के लिए है, और लौट करके भी अल्लाह के पास जाना है। तो जान लो मेरा इरादा क्या है उनके ताल्लुक से, उलाइका अलैहिम सलवातुम मिर रब्बिहिम व रहमा, यही वो लोग हैं कि जिनके लिए अल्लाह ताला की तरफ से रहमतें हैं, आसानियां हैं, बरकतें हैं, उलाइका हुमुल मुहतदून, और यही लोग हिदायत याफ्ता हैं। अल्लाह ताला से दुआ करता हूं कि अल्लाह ताला हम तमाम लोगों को कहने सुनने से ज्यादा अमल करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला हमें साबिर बनाए, हमें शाकिर बनाए। अल्लाह रब्बुल आलमीन नेमतों की कदर करने वाला बना।